टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट हाउ टू राइट एन आंसर व्हेन यू आर राइटिंग योर मेंस एग्जामिनेशन. सी मेंस इज द एग्जामिन मेंस इज द फेज व्हिच इज गोइंग टू डिटरमाइन अ लॉट ऑफ थिंग्स फॉर यू बिकॉज प्रीलिम्स आर क्वालिफाइंग एग्जाम. व्हेन वी आर गिविंग द इंटरव्यू देयर इज अ लिमिट टू व्हिच यू कैन स्कोर. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द मेंस एग्जामिनेशन दैट इज प्राइमरीली द फेज व्हिच इज गोइंग टू डिटरमाइन योर रैंक. Okay, because that is the phase where you can score the maximum number of marks if you are writing properly. So most of the times what happens that we have the content but we don't know how to write it because everybody is going to read more or less the same books, the same content. The difference comes when we are going to write the answer, how to present it properly. So that is something we are going to focus upon. And since from this year onwards the pattern of OPSC is also going to be like UPSC only, so that is why I have included questions from UPSC examination only, the questions which were asked in the previous year. Okay, so here what I'll do primarily, we'll talk about how to write an answer. Okay, and then I am going to give you certain examples specifically related to history. So when we are talking about history, there are around three types of questions which are being asked in UPSC. So I have included sample examples from each type and I will tell you how to write answers for those. Okay. So now, see, when we are giving the examination, there are two kind of questions. One is for 150 words and second is for 250 words. Theek hai, ye cheez hai, 1.5 page, 2.5 page. That is the limit which you have to keep. Second thing that you need to understand, see, there are certain terminologies which are asked. When a question is asked, they'll ask you to explain, examine, comment. Okay, these are the terms which are used. Now, which when they are asking you to explain, you explain or discuss, you have to broadly talk about important points related to that particular arena. Yahan bahut usse zyada aapko detail mein nahi jana hai. Suppose they are asking you to explain certain features of Rig Vedic society or later Vedic society, to take it as an example. So there are certain features, 1, 2, 3, 4, 5, those are the features that you have to explain. When you are asking you to examine or elucidate, what you have to do here, when you are writing these points, you have to examine it from positive as well as negative point of view. Okay, focus more upon the positives. So that is something you have to do here. When they are asking you to comment, here you have to give a critical view in your answer. So here you can also suggest some of the way forwards. Okay, so that is the meaning of these terms. The questions are going to revolve around these terms. तो explain पूछा है तो क्या लिखेंगे, examine पूछा है तो क्या लिखेंगे, comment पूछा है तो क्या लिखेंगे, इन सब चीजों में हमको clear रहना है क्योंकि इन तीनों को लिखने का तरीका अलग होता है. Okay, so this is another thing which you have to keep in mind. Now coming to the way we write an answer. So suppose this is the page, you have to leave the margin. We don't write on the margins. Okay. Now when we are writing an answer, there are three parts. One is the introduction, second is the body part, and third is the conclusion. These three things should be in every answer. Okay, when we are writing an introduction, again here what we see students doing more often, that they are writing the whole paragraph as introduction. That is not something that you have to do. It should be very crisp, maximum 3 lines. That is something that should be part of your introduction. When you are writing an introduction, you can include chronology, because again dates are very important in history. Now see, when I say dates, you can broadly include centuries. Yahan par ye nahi hai ki exactly 15th of August ya 11th of November, ye dates nahi itni yaad rakhni hai humko. Yahan pe humko centuries include kar sakte hain, 17th century, 18th century, okay, or 6th century BCE. So this is something that you can include here. Centuries are easier to remember because we are talking about it in broader terms, and when we are writing centuries, there is hardly any scope for making a mistake, kyunki jab hum precise date likhte hain to kuch idhar udhar hone ka scope
होता है। जब हम सेंचुरी लिख रहे हैं तो आप बहुत एक ब्रॉड तरीके से लिख रहे हैं एंड यू आर लीविंग नो स्कोप फॉर मेकिंग अ मिस्टेक हियर। ओके, तो आप अपना इंट्रोडक्शन लिखेंगे पहले, जो कि किसको एड्रेस करेगा, आपके क्वेश्चन को एड्रेस करेगा। देन यू विल राइट द बॉडी पार्ट। नाउ हियर ऑल्सो वी नीड टू बी केयरफुल कि कितने पार्ट्स पूछे हैं क्वेश्चन में। इफ दे आर आस्किंग टू पार्ट्स, यू हैव टू एड्रेस बोथ ऑफ देम। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने बहुत ज्यादा लिख दिया पहले पार्ट के बारे में, दूसरे को बिल्कुल छोटे में लिख दिया, बिकॉज यू डोंट हैव टाइम। सो बिफोर फ्रेमिंग द आंसर यू नीड टू बी वेरी क्लियर अबाउट द क्वेश्चन इटसेल्फ, दैट वॉट एग्जैक्टली आर दे आस्किंग। इफ दे आर आस्किंग यू टू राइट ऑन फाइव आस्पेक्ट, यू शुड गिव एडिक्वेट टाइम एंड स्पेस टू ऑल द आस्पेक्ट्स विच हैव बीन आस्क्ड। ओके, देन यू विल कंक्लूड योर आंसर। वेन यू आर कंक्लूडिंग योर आंसर, अगेन 2 to 3 lines, and that should end on a positive note. Okay, that is one thing that you have to keep in mind. Okay, now when we are writing the body part here, how can we present it well? See, give examples. When we are writing our answer, give a lot of examples. Now when you are giving the example, for example, if you are making the first point, we are writing it, it is ending here. So aisa nahi hai ki yahin pe example likh de. Aap kya karenge, यहां पे छोड़ के यहां से एग्जाम्पल लिखिए और यहां पे अपना एग्जाम्पल दीजिए, सो दैट इट इज वेरी विजिबल। ओके, व्हेन समबडी इज लुकिंग एट योर स्क्रिप्ट, इट शुड बी विजिबल, इट शुड बी इजियर टू रीड। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनको बहुत मशक्कत करनी पड़े ये देखने के लिए, वो नहीं खोजेंगे ना कि आपने एग्जाम्पल लिखा है या नहीं। यू शुड मेक इट वेरी विजिबल। इफ देयर इज अ स्कोप फॉर मेकिंग अ डायग्राम, यू शुड मेक अ डायग्राम। When we are talking about history answer, अगर map आप बना सकते हैं वहां पे कुछ उससे इस तरीके का question, for example, if they are asking you to write about the nature of bhakti literature, so what you can do, you can make a map, India का यहाँ map बनाया, north में आपने दिखा दिया किस language में literature है, तमिलनाडु में दिखा दिया, केरल में दिखा दिया, महाराष्ट्र में दिखा दिया, असम में दिखा दिया, that you can do. So if you are making a map, you don't have to make a lot of effort. It's very much visible that you understand that vernacular literature was being produced during Bhakti movement and it was being produced in different parts of Indian subcontinent. Okay, so that is a very smart way to show it. So you can use these kind of maps. Or if they are asking you, so there was this question, why so many empire shaking battles were fought in Panipat? This was also one of the questions. उसको दिया है, आपने इंडिया का मैप बनाया, पानीपत बनाया, एंड यू कैन शो दैट दिस इज ऑन द वेरी स्ट्रैटेजिक, दिस इज सिचुएटेड ऑन अ वेरी स्ट्रैटेजिक लोकेशन। यू कैन शो कि दिल्ली यहाँ है, दिल्ली से पास है। यू कैन शो कि नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंसेस से एरिया इसका पास पड़ता है। सो दिस इज द वे यू कैन मेक योर आंसर्स वेरी प्रेजेंटेबल। ओके, नाउ another question which comes, should we write in paragraphs or should we write in should we write it in points? So see, there is no guidelines that you should write in paragraphs or you should write in write the answer in points. You can choose the way in which you are comfortable. Okay, the smartest way would be to make certain points ki jab hum likh rahe hain, agar pucha hai ki Vedic society ke kya kya aspects hain, to we if we are talking about 5 points, so 1, 2, 3, 4 points, family, वर्ण सिस्टम, ये हमारा पॉइंट हो गया एंड वी आर एक्सप्लेनिंग इट। सो इट इज अ मिक्सचर ऑफ बोथ। ओके, सो दैट इज वन वे इन विच यू कैन राइट योर आंसर। सो दिस इज हाउ यू हैव टू राइट इट। गिव एग्जाम्पल्स, मेक डायग्राम्स वेर एवर इट इज पॉसिबल एंड मेक योर आंसर लुक गुड एंड योर एग्जाम्पल शुड बी वेरी मच विजिबल, बिकॉज दिस इज वन थिंग विच इज ऑफन लैकिंग इन मेनी आंसर्स। आपने पॉइंट्स लिखे हैं, आपने एग्जाम्पल्स नहीं दिए हैं, तो आपके स्पेसिफिकेशंस वहां पे मिसिंग हैं। ठीक है, एग्जाम्पल दिए हैं तो भी वो एग्जाम्पल्स विजिबल नहीं है। सो इस तरीके से करके आप लिख रहे हैं तो विजिबल है, अंडरलाइन कर दीजिए जो इंपॉर्टेंट की टर्म्स हैं उनको, ताकि आपका आंसर प्रेजेंटेबल लगे। ठीक है, नाउ इफ वी टॉक अबाउट द टाइप ऑफ आंसर, द टाइप ऑफ क्वेश्चंस व्हिच आर बीइंग आस्क्ड इन द यूपीएससी एग्जामिनेशन, एंड अभी यूपीएससी का पैटर्न वही हो गया है, तो मोर और लेस आपको उसी तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो देखिए, एक तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आता है, एक वो टाइप है कि व्हाट आर द फीचर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर सोसाइटी और व्हाट वर द इश्यूज कंसर्निंग वुमेन इन 19th century। दिस इज अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन व्हिच यू हैव टू answer. This second type of question is more about applying your knowledge. For example,
they can ask you how social history is being depicted on temple walls in medieval India. So this is not something which is written in books. या आपको कहीं और इस तरह का क्वेश्चन नहीं मिलेगा. नाउ हियर व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू अप्लाई द नॉलेज दैट यू हैव गैदर्ड. दिस इज द सेकेंड टाइप ऑफ क्वेश्चन. द थर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन इज रिलेटिंग स्टैटिक थिंग्स टू कंटेम्प्रेरी सोसाइटी. फॉर एग्जाम्पल, दे कैन आस्क यू हाउ वी कैन टेक इंस्पिरेशन इन प्लानिंग आर टाउन्स फ्रॉम एंशियंट इंडिया. सो इंडस वैली सिविलाइजेशन, देयर टाउन प्लानिंग सिस्टम, वी कैन टेक इंस्पिरेशन फ्रॉम that particular time. So we, what we have to do here, यहाँ हमको list करना है कि हमारा problem क्या है अभी के town planning का. Haphazard system है. The second, आपको यहाँ पे traffic का बहुत issue होता है, तो वहाँ पे grid pattern है, चौड़ी सड़कें हैं, drainage का problem है, ventilation का problem है, तो ये सारे हमारे problems है. Sanitation का problem है when we are talking about our cities. So these are our problems. Now how we can take inspiration from our past? Indus Valley civilization, proper town planning. So you can look for all these aspects there, और आप उसको यहाँ पे mention कर सकते हैं कि these are part of our ancient civilization and this is how we can take inspiration from our past. So इस तरीके का एक question आता है, या आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है कि कोई एक aspect पूछ लिया, for example हरप्पन society का या वैदिक culture का एक aspect पूछ लिया आपसे, society पूछ लिया, religion पूछ लिया, culture पूछ लिया, and they will ask you how the similarities are still present in our contemporary इंडिया. ओके, तो इस तरह का सवाल आपसे पूछा गया है, लगातार पूछा गया. दे हैव आस्क्ड दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन इन यूपीएससी इन 2015, इन 2023 आल्सो दे आस्क्ड द वेरी सेम क्वेश्चन. तो अगर आप टाइप समझ पा रहे हैं, सो यू विल बी एबल टू बेटर प्रिपेयर फॉर द एग्जामिनेशन, बिकॉज दीज आर द टाइप्स विच आर कॉन्स्टेंटली बींग रिपीटेड. इंटरडिसिप्लिनरी नेचर के सवाल पूछे जा रहे हैं. तो अगर आप पानीपत वाला सवाल देखिए, तो स्ट्रैटेजिक लोकेशन, it was about importance of geography in determining history. 2023 ka first question was exactly the same statement, how geography has determined shaping of ancient Indian history. Okay, to ye kuch themes hain jiske upar bar bar sawal pucha ja raha hai. So if you are able to understand the broad pattern, you will be able to prepare better, you will be able to write your answers in a better manner. So I am going to give you certain examples. For example, this question, it was asked in 2017. The women's question arose in modern India as a part of the 19th century social reform movement. What are the major issues and debates concerning women in that period? It's a very straightforward question, probably one of the simplest questions which UPSC could have asked. So what are they asking? They are asking you, the women's questions arose in modern India as a part of 19th century social reform movement. So we know that women's questions are it arose in 19th century when socio-religious reform movement is taking place. So what was the idea? We know that there is this Scottish philosopher who said that when we are talking about the level of civilization in a particular society, the status of women in that society is directly proportional to the idea of culture and civilization there. So in Indian society, the condition of women was really bad in multiple aspects. So what social reformers started doing, they started talking about improvement of women's situation. Ye hua, हमको ये चीज पता है, दिस पर्टिकुलर लाइन इज टॉकिंग अबाउट दैट. सो यू कैन मेक इट एज योर इंट्रोडक्शन कि 19th सेंचुरी हाउ द आइडिया ऑफ वुमेन्स क्वेश्चन इज बिकमिंग वेरी इंपॉर्टेंट. दिस कैन फॉर्म योर इंट्रोडक्शन. नाउ यू कैन डायरेक्टली एड्रेस द क्वेश्चन, व्हाट आर द मेजर इश्यूज एंड डिबेट्स कंसर्निंग वुमेन इन दैट पीरियड. सो इन 19th सेंचुरी तीन बहुत प्रोमिनेंट लेजिस्लेशंस हैं जिनके बारे में आपने पढ़ा होगा. आपने पढ़ा होगा बंगाल में सती रेगुलेशन एक्ट, दैट इज कमिंग इन 1829 एंड इट इज बीइंग अप्लाइड टू अदर प्रेसिडेंसीज इन 1830. तो वो एक सती आप मेजर लिख सकते हैं, विडो रिमैरिज का आइडिया आप लिख सकते हैं, दैट वाज वन ऑफ द मेजर इश्यूज एंड डिबेट्स ड्यूरिंग 19th सेंचुरी. देन यू कैन टॉक अबाउट द एज ऑफ कंसेंट बिल, विमेन्स एजुकेशन, फीमेल इन्फेंटिसाइड, गिविंग प्रॉपर्टी राइट्स टू वुमेन. सो दीज आर 5 to 6 पॉइंट्स व्हिच यू कैन राइट इन योर आंसर. तो यहाँ पे आपके पास डायरेक्ट पॉइंट अवेलेबल है, ये बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है. तो यहाँ पर आपको आंसर करने के लिए सिर्फ ये पता होना चाहिए आपने उस टॉपिक को ढंग से पढ़ा होना चाहिए और आपको उस टॉपिक के नुआंसेस
आने चाहिए, ठीक है. सो यू कैन राइट इट. अब इसमें आप वैल्यू एडिशन क्या कर सकते हैं, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट लेट्स से द सती रेगुलेशन एक्ट, तो आप उसमें वैल्यू एडिशन कर सकते हैं. राजा राम मोहन रॉय, अ वेरी प्रोमिनेंट पर्सन हु इज एक्चुअली टॉकिंग अबाउट अबॉलिशन ऑफ सती इन इंडिया. तो ऐसे करके एक एक इंसान का ये हम पढ़ते ही हैं जब हम मॉडर्न इंडिया पढ़ते हैं प्रिलिम्स के लिए, तो वी स्टडी ऑल दीज पर्सनैलिटीज. सो दैट कैन बी योर वैल्यू एडिशन. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट डिबेट, यू कैन राइट सिंपल वन पैराग्राफ जो हमने बताया इंट्रोडक्शन में, उसके बाद आप डिबेट ये लिख सकते हैं किस तरीके से वुमेन्स क्वेश्चन को आइडिया ऑफ सिविलाइजेशन के साथ रिलेट किया गया, एंड हाउ देर आर सर्टन पीपल हु आर टॉकिंग अबाउट रिफॉर्मिंग द कंडीशन ऑफ वुमेन बिकॉज दे वॉन्टेड टू से दैट इंडिया has been a country which has been really civilized. क्योंकि यहाँ क्या हो रहा था, barbaric versus civilization. आपने पढ़ा होगा कि white man's burden का जो idea propose कर रहे हैं, तो ये सब उसी context में debate arise हो रहा है ना, तो यहाँ पे आप उसके बारे में बात कर सकते हैं. दूसरा point आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि reform by law versus education. So when we study reformist versus revivalist, यही idea तो है ना. reformist क्या बोल रहे हैं कि हमको लॉ के साथ साथ एजुकेशन लाना है. रिवाइवलिस्ट क्या बोल रहे, वी नीड टू एजुकेट दी मासेस, ब्रिटिश शुड नॉट इंटरफेयर इन दी इंडियन सोशल कस्टम्स. सो दीज आर टू मेजर डिबेट्स कि इंटरफेरेंस किसका होना चाहिए और किस तरीके से आप चेंज लाएंगे, वेदर बाय लॉ और बाय एजुकेशन, एंड व्हाट आर द मेजर इश्यूज दैट यू ऑलरेडी नो. ठीक है, तो इसको हमको ये 5-6 पॉइंट्स यहां पे लिखने हैं, देन यू कैन concluded properly कि जो 19th century में social religious reform movements हो रहे हैं उसका result क्या है. 20th century में we find a lot of women coming to public spaces talking about the idea of education and participating in national movement. Okay, तो यहाँ पे ये चीजें हो रही हैं जिसका result, तो you are concluding it at a positive note that whatever is happening in 19th century that did leave an impact on the condition of women. Okay, clear है ये. तो इस तरीके this is a representative question. So you can write the answer in this way. Clear to everybody? Okay. Now moving to the second type of question, which is a bit tricky because we don't read these kind of questions directly in our textbooks. So this is a question, early Buddhist stoop art while depicting folk motives and narratives successfully expounds Buddhist ideals. Elucidate. ओके इसी कैटेगरी में 2022 में एक क्वेश्चन पूछा गया था टू डिस्कस हाउ सोशल हिस्ट्री इज बीइंग डिपिक्टेड ऑन टेंपल वॉल्स ऑफ मिडिवल इंडिया. ओके सो वी स्टडी कि टेंपल आर्किटेक्चर स्टाइल क्या है, उसमें नागर क्या है, वेसर क्या है, द्रविड़ क्या है, ये चीजें हम पढ़ते हैं, मगर उसमें किस तरीके से सोशल हिस्ट्री डिपिक्टेड है, किस तरीके से इकोनॉमिक हिस्ट्री डिपिक्टेड है, रिलीजियस हिस्ट्री डिपिक्टेड है, दैट इज अ ट्रिकी क्वेश्चन. हियर वी नो दैट अर्ली बुद्धिस्ट स्तूप आर्ट के फीचर्स क्या हैं, आर्ट का फीचर क्या है, आर्किटेक्चर का फीचर क्या है, दैट वी नो, मगर उसमें फोक मोटिव और नैरेटिव जो डिपिक्टेड है, ये भी नहीं पूछ रहे कि फोक मोटिव और नैरेटिव क्या डिपिक्टेड है. They are asking you to write that they, while depicting folk motives and narratives, it is successfully expounding Buddhist ideals. That is something that you have to answer here. So can anybody tell me how to answer this question? If you are presented with this kind of question, how will you answer that? Apart from writing the introduction. In introduction, you can write briefly about Buddhist stoop art. When we are talking about body, how will you approach this particular question? What is the key term here? Early Buddhist stoop art. Early Buddhist. They are not asking about later times. Early Buddhist, that means they are talking, you can give primarily the example of Barhut, Sanchi. Yehi toh early Buddhist stoop art hai. So they are talking about early Buddhist stoop art while depicting folk motifs. Okay? Folk motives, see, if you look at many model answers, you will find, so that's a bit misleading because they are talking about architecture. Ki architecture mein kis tarike se Buddhist ideal hai. Here they are asking you about art. Art and architecture are different things. When we are talking about architecture, that is primarily about monuments. When we are talking about art, art is primarily about sculptures.
ओके तो आर्ट जो पूछ रहे हैं वो डिफरेंट पूछ रहे हैं यहां आपसे. तो अर्ली बुद्धिस्ट टू पार्ट वाइल डिपिक्टिंग फोक मोटिव्स एंड नैरेटिव्स. सो मोटिव है, मोटिव के साथ साथ नैरेटिव है. नैरेटिव इज द सेकेंड कीवर्ड. सक्सेसफुली एक्सपाउंड्स बुद्धिस्ट आइडियल्स, दैट इज आवर फोर्थ कीवर्ड. ओके सो नाउ हाउ टू आंसर दिस क्वेश्चन. सी व्हेन यू आर रीडिंग योर एनसीईआरटीज प्लीज लुक एट द पिक्चर्स दैट आर देयर. आई ऑलवेज कीप सेइंग टू माय स्टूडेंट्स दैट यू डोंट नीड टू स्किप द पिक्चर्स. जनरली क्या होता है, हम पढ़ रहे होते हैं, हमें लगता है डेढ़ पेज कम हो गया और हम सीधे पैराग्राफ पे चले जाते हैं. मगर इस तरीके का जो सवाल है उसका जवाब आप दे पाएंगे व्हेन यू आर लुकिंग एट द पिक्चर्स केयरफुली, बिकॉज देयर द पैनल्स आर डिपिक्टेड. नाउ लेट्स डीकंस्ट्रक्ट इट. अर्ली बुद्धिस्ट टू पार्ट, दैट इज टॉकिंग अबाउट प्राइमरली बरहूत एंड सांची. दीज आर द एग्जाम्पल्स वी कैन टेक दो स्तूप का. दे आर आस्किंग यू, दे आर एक्सपाउंडिंग बुद्धिस्ट आइडियल्स. वॉट आर द बुद्धिस्ट आइडियल्स? ये तो बेसिक है, ये पता होता है हमें क्या है बुद्धिस्ट आइडियल्स. आइडिया ऑफ पीस, ओके, नॉन वायलेंस. अगर पीस कह रहे प्राइमरली जो वो वर्ड यूज कर रहे हैं दैट इज नॉन वायलेंस, अहिंसा. ओके सो वन ऑफ द बुद्धिस्ट आइडियल्स इज नॉन वायलेंस. द अदर इंक्लूजन, रिलेटिव इक्वालिटी, दैट इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट आइडियल. ओके नाउ इफ वी जस्ट फोकस अपॉन दीज टू आइडियाज, बिकॉज दीज टू डायमेंशंस आर गोइंग टू कवर एवरीथिंग दैट बुद्धिज्म इज ट्राइंग टू प्रीच, इंक्लूजन एंड नॉन वायलेंस. ठीक है, ये दो हमारे आइडियाज हैं. अब इसको हमको कैसे देखना है कि फोक मोटिव्स को दिखाते हुए और नैरेटिव्स को दिखाते हुए किस तरीके से वो इस आइडिया को दिखा रहे हैं. नॉन वायलेंस में कंपैशन भी आ जाएगा. व्हेन यू आर बीइंग नॉन वायलेंट यू आर प्रैक्टिसिंग कंपैशन टुवर्ड्स अदर्स. ओके सो दैट इज अनदर की टर्म विच यू कैन यूज. नाउ थिंक अबाउट बरहूत, वॉट इज डिपिक्टेड इन व्हेन वी सी फोक मोटिव. फोक मोटिव का मतलब क्या होता है? हमारे पॉपुलर कल्चर में जो भी चीजें हैं, तो कोई फूल है, पत्तियां हैं, हमारे जनरल लाइफ में जो भी हमारे आसपास चीजें हैं, और द टाइप ऑफ पीपल, द काइंड ऑफ पीपल विच एग्जिस्ट. सो इस टाइम में हमको फोक में क्या पता है? हमको फोक में पता है यक्ष कल्ट है, यक्षी कल्ट है, नागर्स आर देयर. सो दीज आर पार्ट ऑफ फोक मोटिव ना. देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ फ्लावर्स, डिफरेंट काइंड ऑफ ज्योग्राफिकल लोकाल्स. सो दैट इज ऑल दोज थिंग्स आर पार्ट ऑफ फोक मोटिव. देर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फोक मोटिव ऑफ शाल भंजिका, अ वुमन हु इज डिपिक्टिंग द आइडिया ऑफ प्रोस्पैरिटी एंड अबंडेंस. तो ये सारा फोक मोटिव हो गया हमारा. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट नैरेटिव, सो नैरेटिव स्टोरीज, नैरेटिव स्टोरीज में क्या डिपिक्ट करें? जातक स्टोरीज. सो इफ यू लुक एट बरहूत, इफ यू लुक एट सांची, यू विल फाइंड दैट देर आर मेनी नैरेटिव स्टोरीज विच आर बीइंग डिपिक्टेड, एंड दो स्टोरीज आर पार्ट ऑफ जातक, स्टोरीज फ्रॉम द प्रीवियस लाइफ ऑफ बुद्धा, द सेकेंड थिंग इंपॉर्टेंट इवेंट्स इन बुद्धाज लाइफ. ओके तो यही हमको यहाँ पे एग्जाम्पल्स देने हैं. सो नाउ वी कैन टॉक अबाउट अर्ली बुद्धिस्ट स्तूप आर्ट इनिशियली. वहां पे आप बना सकते हैं अपना वो डायग्राम. यहाँ पे आप अपना ऐसे डायग्राम बना के ये दिखा सकते हैं कि ये इनर सर्कुमेंबुलेटरी पाथ है. आई होप यू अंडरस्टैंड दीज थिंग्स, दैट्स वाई आई एम नॉट गोइंग इन टू दीज डिटेल्स कि अंडा है, मेदी है, ये सब आप दिखा सकते हैं. यहाँ पे आप जब ये दिखाएंगे, जब आप वेदिका दिखाएंगे, तब आप वेदिका में, क्योंकि जो हमारा फोक मोटिव है वो कहाँ डिपिक्ट है? वेदिका में. वो यहाँ डिपिक्टेड है, वो यहाँ डिपिक्टेड है. दूसरा कहाँ डिपिक्टेड है? तोरण में. तो जब आप यहाँ तोरण बनाएंगे तो आप यहाँ पर ये दिखा देंगे कि इस जगह पर यहाँ डिपिक्टेड है, वो यहाँ डिपिक्टेड है. ठीक है, तो यहाँ पे आप दिखा सकते हैं कि ये बुद्धिस्ट आर्ट है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं. नाउ व्हेन यू हैव डिपिक्टेड इट, द पर्सन हु इज लुकिंग एट योर आंसर, दैट पर्सन हैज ऑलरेडी अंडरस्टूड दैट यू नो द डिफरेंस बिटवीन आर्किटेक्चर एंड आर्ट, जो कि बहुत प्राइमरी मिस्टेक लोग करते हैं. सेकेंड, यू नो दैट वेयर इज द प्लेसिंग, कहाँ पे हम उस चीज को प्लेस कर रहे हैं, वो आर्ट कहाँ पे डिपिक्टेड है, यू ऑलरेडी अंडरस्टैंड. नाउ when you will talk about folk motifs, then you can talk about inclusion of yaksha and yakshi cult. What will be your example?
your example can be chand. So if you remember the specific examples, you can write that, because in Barhut there is a particular pillar jiske upar ek yakshi ko dikhaya hai aur uske upar inscription mein uska naam likha hai, Chanda Yakshi. So if you remember, you can write the name of that yakshi. If you don't remember that, even that's not a problem, you can write the depiction of yakshas and yakshis on Barhut panels or on Sanchi panels. Okay, you can, the second point can be in folk motif, cult of Shalbhanjika. So वहां पे आप क्या लिख सकते हैं कि folk motif का हिस्सा है, abundance और prosperity को depict करती है, और वो यहाँ पे depict किया है कहाँ, दोनों जगह है, बरहूत में भी है, सांची में भी है, आप कोई भी example उसमें डाल सकते हैं. Third, you can talk about inclusion of Naga cult, so that there also you can give any of the examples either from Barhut or from Sanchi, that Buddha is preaching the Nagas and that particular event is depicted on the panels of Barhut. ठीक है, वो आपका हो गया. Now when you have written about folk motifs, what you can write, that inclusion of all these folk motifs depicts the Buddhist ideal of inclusivity of different identities. ओके, वो चीज आप यहाँ पे लिख सकते हैं. नाउ देयर इज दिस स्पेसिफिक पैनल वेयर देयर इज किंग प्रसेनजीत हु हैज बीन डिपिक्टेड इन सांची वाला जो स्तूप है वहां पे उसको डिपिक्ट किया है, एंड ही इज गोइंग टू प्रीच, ही इज गोइंग टू प्रे टू बुद्धा, एंड देयर इज दिस वुमन हु इज स्टैंडिंग बिफोर हिम. तो उसके पहले वो लेडी है, वो प्रीच कर रही है, वो प्रे कर रही है, और प्रसेनजीत किंग होकर के उसके पीछे खड़ा है. सो वॉट इज इट डिपिक्टिंग? द आइडिया ऑफ रिलेटिव इक्वालिटी इन बुद्धिज्म. ओके, दैट वेदर it is a king or a common person, all of them are treated equally when they are coming to Buddha, and there is no gendered division as well. This is a woman who is preaching before the king, praying before the king is going to pray. So the idea of relative equality, that is also being depicted in the narratives that are present in early Buddhist art. The idea of compassion. So जब जातक स्टोरी को दिखा रहे हैं, जातक स्टोरीज को दिखा रहे हैं, so there are various examples which you can give from Barhut as well as Sanchi. There is the story of Kapi Jatak, there is the story of Deer Jatak. इन सब में क्या दिखा रहा है कि Buddha, even when it is costing his life, he is saving others before saving himself. So the idea of compassion. एक और स्टोरी है जिसमें वो एक हंटर है, उसको प्रीच कर रहे हैं दैट यू शुड नॉट किल एनिमल्स. तो वो स्टोरी भी हमको क्या दिखा रही थी, आइडिया ऑफ नॉन वायलेंस. सो व्हेन वी आर लुकिंग एट फोक मोटिव्स एंड नैरेटिव्स, इट इज वेरी सक्सेसफुली प्रीचिंग द बुद्धिस्ट आइडियल्स. तो आप पहले फोक मोटिव्स बता देंगे, उसके नीचे यू कैन राइट दिस लाइन दैट दीज फोक मोटिव्स आर शोइंग द आइडिया ऑफ इंक्लूसिविटी इन बुद्धिज्म. सो इंक्लूजन ऑफ यक्ष कल्ट, नाग कल्ट इन द फोल्ड ऑफ बुद्धिज्म. देन द आइडिया ऑफ compassion, the idea of non-violence, all these things are depicted. तो आप ये point इस तरीके से बना के you can answer these kind of questions. Okay, मान लीजिए कि आपसे social history पूछा temple के context में, तो social history के context में क्या क्या चीज आती है, daily lifestyle of people that is being depicted on temple walls. See here, when you have to give examples and if you don't know a lot of things about in the context of details related to temple walls, you can write Hoysala temples, Chola temples. You are not giving the example of a single temple, kisi na kisi mein to depicted hi hoga. You are leaving the ambiguity, you are leaving the scope there for the person to think ki kisi temple mein to depicted hoga. Because if you talk about Chola temple, Chola period, there are more than 100 temples which were constructed during Chola period. A person who is an expert in Chola history, even that person will not remember each and every panel from Chola temples. तो अगर आपने ये इस तरीके से broad लिख दिया, तो आपने ऐसे ही scope छोड़ दिया है कि possibility है. If you remember specific examples, then you can write that example. मगर अगर specific example नहीं याद है, तो आपको वहाँ पे स्कोप रखना है. अगर यहां सांची और बरहूत नहीं याद है कि किसमें वहां पर दिखाया है ये, तो लिख दीजिए जातक स्टोरी डिपिक्टेड ऑन स्तूप वेदिकस और स्तूप वॉल्स. तो जब आपने ये लिख दिया, आप ये बता रहे नैरेटिव में क्या डिपिक्ट करेंगे, या तो जातक स्टोरी डिपिक्ट करेंगे या तो स्टोरीज फ्रॉम द लाइफ ऑफ बुद्ध डिपिक्ट करेंगे, तो वो तो आप लिख ही रहे ना, और आप वहां पर लिख रहे हैं ऑन स्तूप वॉल्स, तो आपने एग्जाम्पल भी लिख दिया और आपने वहां गलती भी नहीं की. ठीक है, इज इट मेकिंग सेंस? So this is how you have to write or deal with these kind of questions, which actually involves a lot of thinking.
यहां पर अगर आप ये चीज समझ जाएंगे कि बुद्धिस्ट आइडियल कैसे एक्सपाउंड कर रहा है, तो सिर्फ आपको ये सोचना है यहां कि बुद्धिस्ट आइडियल क्या है। आपको अगर ये समझ में, आपने अगर तस्वीरें देखी है, तो यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पोप मोटिव और व्हाट इज द मीनिंग ऑफ नैरेटिव, एंड यू हैव टू रिलेट दी बोथ। तो एक इस तरीके का सवाल आपसे पूछा जाता है। यू कैन आंसर दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस बाय दिस पर्टिकुलर एक्सरसाइज, बाय अंडरस्टैंडिंग द कीवर्ड्स एंड हाउ दे आर रिलेटेड टू अदर कीवर्ड्स। ठीक है, क्लियर है? शुड वी मूव ऑन टू द अदर क्वेश्चन? ओके, सो दिस इज द थर्ड टाइप ऑफ क्वेश्चन विच इज बींग आस्ड। सो वॉट आर द मेन फीचर्स ऑफ वैदिक सोसाइटी एंड रिलीजन? डू यू थिंक सम ऑफ दीज फीचर्स आर स्टिल प्रिवेलिंग इन इंडियन सोसाइटी? सो दिस ईयर दिस क्वेश्चन वॉज आस्ड, और इस तरीके के क्वेश्चन पहले भी पूछे गए हैं। ठीक है, ये एक हिस्सा इसका सीधा है, वो बहुत डायरेक्ट है। दूसरा हिस्सा जो इसका है वो कंटेम्प्रेरी टाइम से आपको रिलेट करके पूछ रहा है। तो ये एक अलग टाइप का क्वेश्चन है जिसको पूछा जा रहा है। जैसे एक सवाल पूछा गया था कि कंटेम्प्रेरी जो एंशियंट इंडियन सिविलाइजेशन है उसका कंटेम्प्रेरी जो रेलेवेंस है वो भी है। वेन वी आर टॉकिंग अबाउट अदर कंट्रीज, फॉर एग्जाम्पल वेन वी आर टॉकिंग अबाउट ग्रीस, मेसोपोटेमिया, देयर द कंटिन्यूटी इज नॉट प्रेजेंट। इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट द कंटिन्यूटी इज प्रेजेंट। सो दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन वॉज ऑलरेडी आस्क्ड। One question which was asked from this particular type was, how can we take inspiration from Harappan civilization in our town planning in contemporary times? तो ये एक ही type of question है जिसमें वो static part को contemporary relevance से या importance से relate करके पूछ रहे हैं। तो इस सवाल का हम जवाब कैसे देंगे? What are the main features of Vedic society and religion? A very straightforward question. Introduction, you can talk about वैदिक पीरियड, आप उसका एक बेसिक टाइमलाइन दे सकते हैं कि ये टाइमलाइन है। दूसरा, जब आपको लिखना है तो हियर व्हाट यू कैन डू, वी नो दैट इन वैदिक पीरियड देयर इज अर्ली वैदिक एंड लेटर वैदिक। तो यहां पे क्योंकि बहुत ज्यादा स्कोप नहीं है, इसमें तीन पार्ट आपको आंसर करना है, वैदिक सोसाइटी, वैदिक रिलीजन और कंटेम्पररी सिमिलैरिटी। दीज आर दी थ्री ब्रॉड एस्पेक्ट्स दैट दे आर आस्किंग। तो यहां अगर आप अलग अलग लिखें तो आपके पास उतना वक्त नहीं होगा। अगर सिर्फ यहां तक पूछा होता देन यू कुड हैव मेड अ चार्ट। अगर कंपैरिजन टाइप पूछा होता कि अर्ली वैदिक और लेटर वैदिक, यहां कंपैरिजन नहीं पूछा है, यहां एक ब्रॉड क्वेश्चन पूछा है, व्हाट आर दी एस्पेक्ट्स ऑफ वैदिक सोसाइटी, वैदिक रिलीजन, एंड देन यू हैव टू रिलेट इट विद contemporary Indian society. So here you will talk about this society in terms of family. So family, joint family hai, patriarchal hai. When we are talking about social division, you can talk about the presence of varna system. Varna system was there. Then when we are talking about jati, gotra, ashram scheme, ye sara iska पार्ट है। तो ये सारे आपके पॉइंट्स यहाँ पे आ जाएंगे। कंडीशन ऑफ वुमेन, सो इनिशियली इट वाज गुड, देन इट स्टार्टेड डिटीरियोरेटिंग। सो इन टर्म्स ऑफ मैरिज यू कैन मेक अ पॉइंट कि मैरिज किस तरीके का था उस वक्त में। उस वक्त में आपको डाउरी के रेफरेंसेस मिलने लगते हैं, सो दैट यू कैन टॉक अबाउट। यू कैन टॉक अबाउट द आइडिया ऑफ स्त्री धन, कि ये सारी चीजें उस सोसाइटी का पार्ट है। ठीक है, फैमिली के कॉन्टेक्स्ट में, फैमिली में क्या आपके पॉइंट्स हैं, सब पॉइंट्स वहां लिख सकते हैं। इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ वर्ण एंड जाति You can write sub points there, कि वर्ण सिस्टम है, जाति है, गोत्र है, ये सारी चीजें यहाँ का, आश्रम that is part of that particular society. Then you can talk about condition of women. So in terms of marriage, in terms of property rights, in terms of education, ये सारी चीजें आप यहाँ पे लिख सकते हैं। Then coming to religion part, so in religion you can talk about the idea of polytheism. ओके, कि यहां पे एक मोनोथीइज्म का आइडिया नहीं है, पॉलीथीइज्म का आइडिया है। यू कैन टॉक अबाउट इंपॉर्टेंट गॉड्स एंड गॉडेसेस हियर। देन अगेन अनदर पॉइंट, यू कैन टॉक अबाउट द एनिमल वर्शिप। एनिमल्स वर आल्सो ऑब्जेक्ट्स ऑफ वर्शिप इन दिस पर्टिकुलर टाइम, तो एनिमिज्म की आप बात कर सकते हैं। यू कैन टॉक अबाउट प्लांट वर्शिप, प्लांट्स वर आल्सो बीइंग वर्शिप्ड। तो ये आपका, आपने तीन मेजर पॉइंट बनाए, उसमें आपने सब पॉइंट्स बना के इसको लिख दिया। नाउ आर दीज फीचर्स स्टिल प्रेवलेंट इन प्रेजेंट टाइम्स? तो यहां आपको ये नहीं बताना है कि पॉजिटिव है, नेगेटिव है, वो आपसे बस ये पूछ रहे हैं कि प्रेजेंट टाइम में है क्या।
सो वेन वी आर राइटिंग फैमिली, क्या फैमिली का स्ट्रक्चर वैसा ही नहीं है? इट इज स्टिल पेट्रियार्कल. वी आर टॉकिंग अबाउट ज्वाइंट फैमिलीज मोस्टली इन इंडियन सब कॉन्टिनेंट इवन टूडे. सो दैट पार्ट इज हियर. वेन वी आर टॉकिंग अबाउट वर्ण, जाति, गोत्र, ऑल दीज फीचर्स आर स्टिल प्रेवलेंट इन इंडियन society. When we are talking about condition of women, though we are improving a lot, still most of the features are still present. So that is also something which is prevalent in terms of religion. So we see that we are worshipping the same gods and goddesses we were worshipping there. More or less the composition of religion is also present in contemporary India. So ye sare features aapke अभी भी रेलेवेंट है. उसके आगे आप ये चीज लिख सकते हैं कि देर आर सर्टेन असिमिलेशंस फ्रॉम डिफरेंट कल्चर्स एज वेल विच इज पार्ट ऑफ इंडियन कल्चर बट दीज फीचर्स आर ऑल्सो प्रेजेंट. ओके, सो दिस इज हाउ यू कैन कंक्लूड इट. कि ऐसा नहीं है कि हिस्ट्री बिल्कुल स्टैटिक रहा है, जैसा यहां है वैसा ही है. इट इज डायनामिक. देर आर मल्टीपल असिमिलेशंस विच हैव हैपेंड इन इंडियन कल्चर बट इवन आफ्टर दैट द फीचर्स फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पीरियड आर स्टिल प्रेजेंट. Here, if you have time and scope, here you can talk about Vedic literature as well, because that is also part of religion. Okay, so this is how you have to answer these questions. Clear? So these are broadly three types of questions which are being asked, and since OPSC is also now going to follow the same pattern, so इसी तरीके के questions आपको उसमें भी मिलेंगे. So I hope this will be a bit helpful. कोई आपको यहाँ पर doubt है तो you can ask. हाँ बताइए. ओके ओके, सो इफ यू डोंट रिमेंबर द स्पेसिफिक डिटेल्स, हाउ आर यू गोइंग टू अप्रोच दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस? सी, दिस इज समथिंग दैट यू विल रिमेंबर, बुद्धिस्ट आइडियल्स. दिस इज वन थिंग दैट यू आर सपोज टू रिमेंबर व्हेन यू आर गिविंग मेंस एग्जामिनेशन. ओके, सो यू कैन मेक दीज योर पॉइंट. कंपैशन, बुद्धिस्ट आइडियल क्या है? कंपैशन, नॉन वायलेंस, इंक्लूसिविटी. आपने एक वहां पे स्तूप आर्ट बनाया, कहां पे दिखा रहे हैं वो आपको पता है. आपने ये तीन मेजर पॉइंट्स बना लिए, ठीक है. अब उस पॉइंट में फोक मोटिव क्या है और नैरेटिव क्या है? नैरेटिव में यू कैन थिंक कि नैरेटिव में क्या दिखाया होगा. व्हेन वी टॉक अबाउट बुद्धिज्म, इन बुद्धिज्म वी रिप्रेजेंट द इवेंट्स फ्रॉम द लाइफ ऑफ बुद्धा एंड जातक स्टोरीज. अगर हम हिंदुइज्म की बात करें, सो वी टॉक अबाउट स्टोरीज फ्रॉम पुराणस, स्टोरी एपिसोड्स फ्रॉम रामायण एंड महाभारत. ये चीज तो बहुत कॉमन है ना, ये हमको बेसिक पता है कि यही डिपिक्ट करेंगे. और क्या डिपिक्ट करेंगे? फोक की बात कर रहे हैं तो यक्ष है, यक्षी है, और नाग कल्ट है. अगर शालभंज का आपको ज्योग्राफिकल लोकाल नहीं भी याद है तो बेसिक यक्ष, यक्षी और नाग तो पता होगा कि ये फोक मोटिव है. अब आपने जब कंपैशन में लिखा तो उसको अपने एग्जाम्पल की तरह बना दीजिए कि बुद्धिस्ट स्तूप आर्ट रिप्रेजेंट द आइडिया ऑफ कंपैशन बाई डिपिक्टिंग स्टोरीज फ्रॉम द लाइफ ऑफ बुद्धा वेयर बुद्धा इज प्रीचिंग नॉन वायलेंस. तो जनरल भी नहीं है, बहुत स्पेसिफिक भी नहीं है, मगर बेहतर आंसर है, ठीक है. तो इस तरीके से आप इस तरह के क्वेश्चंस को अप्रोच कर सकते हैं इफ यू डोंट रिमेंबर दी एग्जांपल्स. अगर अर्ली बुद्धिस्ट स्तूप आर्ट बोला है तो अगेन दिस इज आल्सो समथिंग विच शुड स्ट्राइक योर माइंड कि शुरू में बरहूत नहीं भी याद है, सांची तो पता होता है कि अर्ली फेज में क्या बना रहे, सांची का स्तूप बना रहे. तो ये मत लिखिए कि इस पैनल पे है, उस पैनल पे, उतना तो आपसे पूछ भी नहीं रहे. सीधा लिख दीजिए कि डिपिक्टेड ऑन द स्तूप ऑफ सांची, और दोनों पर मोर और लेस सिमिलर स्टोरीज ही डिपिक्टेड हैं, तो उसमें आपका गलती करने का स्कोप है भी नहीं, ठीक. एनीथिंग एल्स? क्लियर है बाकी चीजें? क्रिटिकल एग्जामिन में आपको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पॉइंट्स लिखने हैं. अगर आपसे मान लीजिए कि वैदिक कल्चर का ही फॉर एग्जांपल, अगर हम वैदिक सोसाइटी और रिलीजन का ही बात करें, सो हियर व्हेन वी आर डिस्कसिंग थिंग्स वी आर जस्ट राइटिंग द पॉइंट्स. व्हेन वी आर क्रिटिकली एग्जामिनिंग इट तो वहां हम बात कर सकते हैं हाउ कंडीशन ऑफ वुमेन वाज गुड एंड देन इट स्टार्टेड
डिटीरियोरेटिंग. सो दैट इज अ क्रिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू कि क्यों डिटीरियोरेट हो रहा है. डिटीरियोरेट हो रहा है तो उसके रीजंस क्या है. और वेन यू आर टॉकिंग अबाउट पेट्रियार्कल फैमिली स्ट्रक्चर, सो दैट वॉज प्रॉब्लमैटिक टूवर्ड्स वुमेन. वेन दे वर डिनाइड एजुकेशन राइट्स और पोलिटिकल पार्टिसिपेशन, दैट इज समथिंग विच इज प्रॉब्लमैटिक. ठीक है, तो ये आपका क्रिटिकल एग्जामिन है. मगर जब भी आप क्रिटिकल एग्जामिनेशन कर रहे हैं, ट्राई टू राइट अ वे फॉरवर्ड सो दैट यू डोंट कम ऑफ एज अ वेरी नेगेटिव पर्सन. यू शुड कम ऑफ एज अ पर्सन हु अंडरस्टैंड्स द प्रॉब्लम बट यू ऑल्सो हैव सर्टेन सॉल्यूशंस, जैसे कि सोसाइटी के क्वेश्चन में बहुत होता है. ठीक है, एनीथिंग एल्स? जी पूरा वैदिक पीरियड पूछ रहे हैं आपसे. यस, सो हाँ सॉरी कंप्लीट देन. सो यू आर सेइंग इन अर्ली वैदिक पीरियड इट वाज गुड, इन लेटर वैदिक पीरियड इट स्टार्टेड डिटीरियोरेटिंग. सो दैट्स व्हाट आई सेड ना, व्हेन यू आर राइटिंग अबाउट कंडीशन ऑफ वुमेन यू शुड राइट दैट इट वाज गुड बट इट स्टार्टेड डिटीरियोरेटिंग. देन यू कैन मेक योर पॉइंट्स. Marriage, education, political right, property rights, ये आप चार उसमें सब पॉइंट बना के लिख सकते हैं. ठीक है, क्योंकि यहाँ अलग अलग लिखने का स्कोप नहीं है. There are already three aspects which have been asked. तो आप उसमें अर्ली वैदिक और लेटर वैदिक करने का. Yes. Yes. So that's what I am saying. Now you will write that in earlier times it was good, but gradually it started deteriorating. Okay, and then you will mention the points. Okay. Now I understand your question. So see, you will talk about the later times because that is the development which gradually happened. जो चीज पहले प्रेजेंट थी कुछ समय के लिए वो तो डिक्लाइन ही कर रही है ना. तो जो हमारा फाइनल, जब हम फाइनली बात कर रहे हैं उस पीरियड की, तो एट द एंड ऑफ दैट पीरियड इट हैड डिटीरियोरेटेड. इवन इन अर्ली पीरियड इफ यू लुक एट इट फ्रॉम अ क्रिटिकल पर्सपेक्टिव, हु इज द वुमन हु इज अलाउड टू गेट एजुकेशन? वी आर प्राइमरीली टॉकिंग अबाउट आर्य वुमन देयर, बिकॉज वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द वैदिक कल्चर इट इज टॉकिंग अबाउट आर्यन कल्चर. दे वर नॉट द ओनली पॉपुलेशन विच एग्जिस्टेड बैक देन. देर इज अ कैटेगरी ऑफ नॉन आर्यन वुमेन एज वेल हु वर मेड द दासी, हु वर सब्जेक्टेड टू फिजिकल एंड सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन इवन इन द अर्ली वैदिक पीरियड. ओके, सो वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द बेटर कंडीशन ऑफ वुमेन, विच इज द कैटेगरी ऑफ वुमेन विच यू आर टारगेटिंग, वो भी तो एक सवाल है ना. क्योंकि होमोजेनस कैटेगरी तो है नहीं वुमेन, वुमेन आर ऑल्सो हेटेरोजेनस कैटेगरी, तो वो समस्या तो उसमें भी है. मगर जब हम लेटर वैदिक में आ रहे हैं, देन वी आर सीइंग दैट इवन द कंडीशन ऑफ आर्यन वुमेन दैट ऑल्सो डिटीरियोरेटेड. तो जब कंपेयर करना है तो फाइनली क्या हो रहा है हम उस चीज से कंपेयर करेंगे. ओके, यस, एनी अदर थिंग? शुड वी आस्क दिव्या सर देन टू कम एंड स्पीक अबाउट स्पेसिफिकली अबाउट द यूपीएससी, या कुछ पूछना है आपको? जी हाँ. ओके, हाँ, दिस वाज इन 15 और 14 दे हैड आस्क्ड दिस. 17. ओके, सो हाउ डू यू जस्टिफाई द व्यू दैट द एक्सेलेंस ऑफ गुप्त न्यूमिस्मैटिक आर्ट इज नॉट एट ऑल नोटिसेबल इन द लेटर पीरियड? ठीक है, so this is one question which was asked. Now here they are asking you first, how do you justify the view that the excellence of Gupta numismatic art, so excellence of Gupta numismatic art, that means Gupta coins, that is not at all noticeable in later period. So later period kisse compare karenge? Period of Harsh. Okay, period of Harsh. Now first you have to talk about the excellence of Gupta numismatic art. So here we can primarily talk about the dinar coins, the gold coins that were present. So jab uske excellence ka baat karenge to you can talk about the technological development, metallurgy kis tarike se bahut behtareen hai, technology bahut behtareen hai, and what is it that they are depicting here
on the coins. So where, what are they depicting? They are depicting kings, Samudragupta playing Veena, one of the very famous examples, and they are depicting the deities. So obverse pe kings ko depict kar rahe hain, jo front side hai coin ka, reverse pe depict kar rahe hain gods and goddesses. So primarily they are depicting the image of Gajalakshmi. तो आप इसके बारे में बात करेंगे कि ये आपको वहां पे डिपिक्शन है एंड इट इज शोइंग द एक्सीलेंस ऑफ न्यूमिस्मैटिक आर्ट. द सेकंड क्रिटिकल पॉइंट, बिकॉज दे आर आस्किंग यू टू जस्टिफाई इट, सो हियर यू हैव टू बी क्रिटिकल. क्रिटिकल पॉइंट आप क्या ऐड करेंगे यहां पर, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट गुप्त कॉइन्स, देयर प्योरिटी इज डिटीरियोरेटिंग इन कंपेरिजन टू कुशाना पीपल. तो ऐसा नहीं है कि जब हम यहां न्यूमिस्मैटिक आर्ट की बात कर रहे हैं तो बहुत ही ज्यादा एक्सीलेंट है. The deterioration is already visible due to a lot of problems. You already understand that Roman Empire was also declining, so long distance trade is declining. That is why urban economy is declining here, and there is the decline or devaluation in terms of coins. ठीक है, तो यहाँ पर आप ये बताएंगे, excellence बताने के बाद आप एक point ये बताएंगे, how economy is declining and because of that we see the impact on the excellence of coins as well. And then here when you will compare it to the later times, specifically the period of Harsha, there you will talk about the fact that since the economy has become agricultural or rural, here we see the deterioration in terms of coins as well. Ki aapko gold coins visible nahi hai, aapko copper coins mil rahe hain. Aur jab hum us par baat kar rahe hain to jo king ka image hai, you must have seen that image. Bahut ek famous image hai jisme aise karke bas aise naak aur aise sir bana diya hai aur uske obverse pe ek peacock bana diya hai. तो दैट इज वन ऑफ द कॉइन्स फ्रॉम द पीरियड ऑफ हर्ष. तो जहां हम बात कर रहे हैं गुप्त पीरियड में कि पूरा बहुत बेहतरीन तरीके से समुद्रगुप्त को वीणा बजाते हुए दिखा रहा है, किंग को वॉरियर के फॉर्म में दिखा रहा है और पीछे गॉडेस को भी दिखा रहा है या गॉड को भी दिखा रहा है, हियर वी सी दैट द एक्सीलेंस हैज डिक्लाइंड. तो आप ये एग्जाम्पल दे करके इकोनॉमी से कनेक्ट करके यू कैन राइट दिस आंसर. ठीक है, हमने हर्ष की बात क्यों की, क्योंकि गुप्ता के इमीडिएट सक्सेसर्स नॉर्थ इंडिया में कौन है, हर्ष है. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट पल्लवस एंड चालुक्यस, हम कहां की बात करें, डेक्कन और साउथ इंडिया, तो वो इनके डायरेक्ट सक्सेसर्स नहीं है ना. डायरेक्ट सक्सेसर्स कौन है, हर्ष है. सो दैट इज व्हाई आई एम आस्किंग यू टू गिव द एग्जांपल ऑफ हर्ष पीरियड. ओके, तो वो सीधा रेलेवेंस में है कि यू आर, देखिए इस सब चीजों से बहुत, जो आप एग्जांपल्स देते हैं उससे बहुत कुछ ये भी दिखता है कि आपको ज्योग्राफी, पोलिटिकल एक्सटेंट, ये सब चीजें समझ आ रही है क्या. क्योंकि अगर हम बिल्कुल अलग लोकल से जोड़ेंगे तो वो ये चीज भी दिखा रहा है कि शायद आपको एक जो ज्योग्राफी है उस वक्त का और जो एक पॉलिटिकल सक्सेशन है वो समझने में मुश्किल हो रहा है. ठीक है, मिडीवल में जाएंगे तो बिल्कुल अलग तरीके का कॉइन हो जाता है, तो इसलिए मिडीवल में यहां जाने का कोई लॉजिक नहीं है. यू कैन गिव द एग्जांपल ऑफ प्रतिहार कॉइन्स इफ यू वांट, दे आर इन द सेम ज्योग्राफिकल लोकल. ठीक है, एनी अदर क्वेश्चन, कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको नहीं समझ में आया हो जो पूछा गया है. मूवीज देखते हैं आप, उसमें पुराने जो गाने होते हैं, एक गाना है ना चुपके चुपके चल रही पुरवैया, इस तरीके के इसके मीम्स बहुत बनाए गए. बट व्हेन आई यूज्ड टू टीच स्टूडेंट्स अबाउट मिडीवल इंडिया, आई यूज टू गिव दिस एग्जांपल्स कि हमारे कल्चरल, जो हमारा प्रेजेंट कल्चर है उसमें ये सारी चीजें किस तरीके से प्रेजेंट हैं इन द वर्नैक्युलर सॉन्ग्स पर्टिकुलरली. तो जब हम बात कर रहे हैं तो किस तरीके का ज्योग्राफी है उसके बारे में, जैसे पुरवैया की बात हो रही है या रेलवे, जब रेलवे आ रहे हैं आप उस वक्त के, अगर गाने 19th century के अगर आप फोक सॉन्ग्स उस एरिया से सुने तो उसमें आपको रेलवे को वो बहुत दुश्मन की तरह से रिप्रेजेंट करती है, जो विमेन है. सो विमेन आर सिंगिंग दोज सॉन्ग्स एंड व्हाट दे आर सेइंग, क्योंकि रेलवे से क्या हो रहा है कि उनके जो हस्बैंड्स हैं, उनके जो लवर्स हैं, दे आर गोइंग टू डिफरेंट एरियाज टू वर्क. सो दैट इज वाई दे आर लुकिंग एट रेलवेज एज एनवी.
तो एक ये कॉन्टेक्स्ट में देख रहे हैं, दूसरा कैसे देख रहे हैं वो कि वो एक्सप्लॉयटेशन का उनके साधन है, क्योंकि उससे क्या हुआ, बहुत इंटीरियर्स में ब्रिटिश घुस गए और उससे लोकल हैंडीक्राफ्ट्स जो हैं वो सारी चीजें डिस्ट्रॉय हो रही हैं। सो इफ यू आर अ बिट अवेयर ऑफ थिंग्स अराउंड यू बुक से अलग, तो आप उससे कनेक्ट करके इसको लिख सकते हैं। कल्चर में पूछा है या बहुत बेसिकली कल्चर में पूछा है, तो कल्चर में किस तरीके से डिपिक्ट करेंगे, सॉन्ग्स में। हाँ, सो यू कैन टॉक अबाउट सॉन्ग्स, यू कैन टॉक अबाउट मूवीज, यू कैन टॉक अबाउट लिटरेचर। तो आपको वहां एग्जाम्पल आप मत दीजिए ना, अगर आपको पता है भोजपुर में भिखारी ठाकुर इज अ पर्सन हु इज वेरी गुड राइटर इन भोजपुरी लैंग्वेज, सो इफ यू नो द एग्जाम्पल यू कैन राइट इट। अगर आपको एग्जाम्पल नहीं पता है तो आप लिख दीजिए लिटरेचर में दिखाया है, सॉन्ग्स में दिखाया है, मूवीज में दिखाया है, पार्ट ऑफ कल्चर तो यही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन आंसर्स को दे सकते हैं, या जो आसपास चीजें चल रही हैं, देयर वाज दिस मूवी आई डोंट भीड़ शायद उसका नाम था, जिसमें भोजपुरी में एक गाना वो गाया है, वो बहुत बेहतरीन गाना है वो, जो कि काफी ज्यादा पॉपुलर भी हुआ अभी रिसेंटली, इट वाज ऑन कोविड और उसके समय जो पूरा सिचुएशन है उसको, उसके ऊपर वो मूवी बनाई है। तो अगर आसपास का थोड़ा सा ऐसे ट्रैक हम रख पा रहे हैं तो उससे रिलेटेड हमको चीजें पता रहेंगी कि कल्चर में उसको किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जा रहा है। नहीं भी पता है तो ब्रॉड पॉइंट्स याद रखिए कि कल्चर की कंटेम्प्रेरी में बात कर रहे हैं तो वी विल टॉक अबाउट द ड्रेसिंग पैटर्न, वी विल टॉक अबाउट ऑर्नामेंटेशन पैटर्न, द फूड हैबिट्स, देन सॉन्ग्स दैट आर बीइंग संग, डांस दैट इज प्रेजेंट इन अ पर्टिकुलर सोसाइटी। तो ये बेसिक आपके डायमेंशंस क्या क्या हैं उसी के आधार पर लिख दीजिए। इस तरह के क्वेश्चंस में लिख सकते हैं आप, जब कल्चर की बात करें फूड हैबिट्स हमारा कल्चर ही तो है, यू कैन राइट इट डेफिनेटली, नॉट इन वैदिक कल्चर का क्योंकि हमको नहीं पता है, मगर जब कंटेम्प्रेरी कल्चर की बात करें यू कैन राइट दीज थिंग्स, ठीक है। एनीथिंग एल्स? ओके, सो वी विल आस्क दिव्य सर टू कम एंड इलैबोरेट फर्दर। If anyone wants to discuss something, I'm here, you can come.